हेलो गाइस, कैसे हैं हम लोग। वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। तो गाइस हम जा रहे हैं आज बाइक की रिपेयर कराने और मैं जा रहा हूँ कटिंग करवाने अपनी बालों की। पहले मैं जाऊँगा विशाल के पास, उसके घर पर जाऊँगा उसको लेने साथ। तो गाइस मिलते हैं आपको विशाल के घर के बाहर, तो साथ में रहना आप। बाय। तो गाइस साथ में आ गया हमारा भाई छोटा, आएगा तो। और इसको छोड़ने जाता है, इसको कहाँ छोड़ना तो बड़े स्कूल के बाद छोड़ना है इसको गाइस। अभी हो चुका है, फोन गिरा था नीचे। मित्रा आ गया विशाल। ठीक है भरा, ठीक है। मैं जड़ा नाचता मैं गिरना तो आ गया। और सुना, ठीक है। लोग मित्रों आ गया है हमारा विशाल गोलू। गुड़िया कैसे हो, ठीक हो? कौन सी क्लास में हो? यूकेजी। ओके। मम्मी किथे है? मेरे कमरे चली गई है। दादी के दिए वो ले दी मैनू। इन्होंने समझा कख इन्होंने समझा कख ना अड्ड फूकना लाई थे। ਇਹਦੀ ਹੁਣੀ ਵਿਆਹਣੇ ਦੀ ਉਮਰ ਨਹੀਂ ਆ, ਹੁਣ ਹੀ ਭਲਾ ਮੈਂ ਵਿਆਹ ਕਰਦਾ ਤੇ ਕੁੜੀਆਂ ਬਾਹਰ ਦਿਖਣਾ ਨਹੀਂ। तो गाइस हम जा रहे हैं घूमने और पहले तो बाइक को धोएंगे। मोटर इतनी गंदी हो रही ना। नहा यार पहले मैं, इसने पहले नहाना है। हम तो चल कहाँ लेट या नहीं रमाइएगा गुल्लू का। गुड़िया क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो? बाय बाय कर दो मेरे को, बाय करो पहले। हाँ क्या हुआ? हेलो गाइस, हम जा रहे हैं अभी घूमी करने। तो विशाल कितने चलिए आज? फिर कहाँ जाएंगे आज? जाते हैं कहीं। कहाँ पे? तो गाइस ने नहाई नहीं कर लिया, अब मैं रह गया हूँ। हम भी नहाई करेंगे और जाएंगे आज कहीं घूमने। तो मिलते हैं आपको, साथ में रहना, बने रहना हमारे साथ। आज का दिन हमारे लिए बहुत स्पेशल है क्योंकि आज छुट्टी है ITI से। और आज ITI की छुट्टी के कारण थोड़ा सा साथ में देखना चाहिए क्या कर रहे हैं। क्या कर रहे हो आप? अच्छा बच्चे देख रहे थे ना। प्राचीन मंदिर, शिव मंदिर, मंगनी लक्ष्मी नारायण मंदिर। आ जाना जिसने भी आना होगा देखने, है ना। ओके, साथ में रहना आप। मिलते हैं आपको आगे। गाइस हम आ गए हैं नन्नू भैया की शॉप पे, सलून पर। तो आज हम कटिंग करवाएंगे, साथ में रहना। हैं फोन जड़ा गेदा? अच्छा तेरे को बना फोन वो कहा मरे ना विशाल सामने गिरा। हाँ जी आया। लाइव ही है। वही मित्रों कटिंग करा लिया अपना, चलिए होना। चलो हम चलते हैं अभी। सुबह के निकले हुए हैं हम। तो गाइस हमने कटिंग करवा ली है, अभी जाएंगे घर पर नहाएंगे। उसके बाद हम जाएंगे और उस्ताद वो खड़ा हुआ है। उसके बाद हम जाएंगे घर पर जाने के बाद नहाएंगे, रेडी होएंगे और जाएंगे घूमने। और बाइक को थोड़ा सा वॉश करवाना है, गंदी हो गई हुई है। हेलो गाइस, हम हो गए हैं तैयार, रेडी। हम चलते हैं बाहर को। गाइस हम जा रहे हैं बाय। गाइस हम आए। ओह माय गॉड। तो गाइस हमें हमारा फ्रेंड भी मिल चुका है। आरुष कैसे हो आप? ठीक ठाक हो? हैं केड़ी चला दी है? अगली भी चला दी, भी नहीं चला दी। पीली तो दोनों डेड है। पढ़ने या नवी पढ़ने की हम चले हैं बाहर करा लिया।
भी सेट करा लिया, अपन जा रहे हैं बाइक ठीक करवाने। मिलते हैं शॉप पर। लो भी गाइस हम आ गए हैं बाइक को नहलाएंगे, अभी गंदी हो गई थी इसलिए। दिला दे साइड च, दिला दे। गंदी हो गई थी सारी, चेक करो। गाइस कपड़ा लग रहा है साथ साथ में, करो। गाड़ी वाड़ी हो गई है साफ सुथरी, जल्दी करो थोड़ा यार। तो मित्रों गाड़ी वाड़ी हो गई क्लीन। वहाँ गया शॉप पे रमी कोट लेना होना। गाइस जहाँ से मिले नहीं इंडिकेटर, तो हम जा रहे हैं अब पठानकोट। वहाँ से मिलेंगे, यहाँ तो मिले नहीं। मिलते हैं आपको पठानकोट। गाइस हम आ गए हैं दुकान पे। तो गाइस यार इधर से भी नहीं मिले हमको इंडिकेटर, तो हम आगे जाकर पता करते हैं। मिल नहीं रहे यार, केटिंग वाले इंडिकेटर चाहिए हमें, ब्लू येलो कलर में। 150 रुपये दे। गाइस कोई बोल रहा है मंडे को, कोई बोल रहा है कल, बट मुझे डलवाने हैं आज। यहाँ से करते हैं पता ना। गाइस हम जाते हैं वहाँ पे, एक और शॉप देखी है मैंने, वहाँ से करते हैं पता। गाइस जहाँ से भी नहीं मिले, पूरे पठानकोट में नहीं है यार इंडिकेटर। देखते हैं आगे अगर कोई और वाली शॉप में। गाइस रश चेक करो, जाम लग गया यहाँ पे। भोलेनाथ का प्रसाद लगा हुआ है, इधर लंगर लगा हुआ है। बस चेक करो भाई कितना है। हो जा कर तरुण चौधरी, कैसे हो आप? ठीक हो? तो गाइस यार मिले नहीं इंडिकेटर, तो इंडिकेटर बाद में बोलेंगे, पहले स्विच डालते हैं। स्विच चाहिए एक और, स्विच खराब हो गया वाला। गाइस हमने स्विच ले लिया, अब जाएंगे डलवाने शॉप पे। इंडिकेटर हमें मिले नहीं, केटीएम वाले चाहिए थे। वो बोल रहे हैं कि सोमवार को आएंगे, तो मंडे को हम देंगे इंडिकेटर। ये रहा स्विच। तेरे को क्या हो रहा है? देखो गाइस क्या कर रहा है ये। देखो गाइस क्या कर रहा है ये पागल। हेलो गाइस आ गया हम शॉप पे। हमारा दीपू भाई क्या हाल है? नहीं स्टैंड हूँ नहीं, जल्दी कर हिला फड़। खुलू गई है पिछे में की दिखिए। बोल यार विशाल थोड़ा कार यार जल्दी, पीला पीला। गाइस जो लाल लगेगा स्विच। मैं तेरे को मंगा था, मैं आती पता घटाई रहा थोड़ा इदा ही। मेरे 3000 लगे बकरी 4 होने, 4 ही खोल दिए इसको, कट्टा कटना कट दे।
अच्छा उतो तार नहीं लानी, इतो कटनी है। इतो कट्टिए तार ला देनी है। चल ठीक है, आओ ठीक है ठीक है। तू नहीं नकल भलाई करनी है। हाँ वही भी है, बात आपकी सही है। इन्हें दो है, दो है। ये वाला लाएंगे अभी, वो वाला ख़राब हो गया था, ये लवाएंगे। इन्ना बंदा दंदा ना हिंदा इथों दंद भी है मेरे लग गए गाइस, और रखे उधर, लग गया हमारा स्विच। बिहार में बोल रहेगा कस देना ना उन्होंने थोड़ा जा कस दी। नींद लगे दी तेन है तो सो जा घर जे काम बाय बाय। तो गाइस हमने लगा लिया स्विच, और मारना बिहार मारना। हाँ धन्यवाद। तो हो गया सभी ठीक है, बस इंडिकेटर रह गए हैं, वो आएंगे मंडे को लगाएंगे इंडिकेटर। तो चलते हैं हम विशाल के घर इसको छोड़ने, मिलते हैं आपको विशाल के घर के बाहर। तो गाइस हम आए हैं अभी कुलचा खाने, भूख लगी थी तो अभी जाएंगे कुलचा खाने, और साथ में लगी हुई है रेडी। तो गाइस आ गए हम भाई के पास। मिर्च तेज रखनी हो, दोनों ही मिर्च तेज रखे। तू क्या कर रहा है? ठीक है भरा, ठीक है। गाइस हम आ गए हैं कुलचा खाने, साथ में हमारा विशाल। विशाल हाई कर दो। तो गाइस आ गए हमारे कुलचे, खा के तो दोनों मिलते हैं, बाय। लो गाइस हमने खा लिया है कुलचा, अभी चलते हैं घर पर। होली होली भाई, होली भाजी, भाई होली, भाई होली थोड़ा। हाँ जी हाँ जी, ब्लॉग बना आते ਆਪਾਂ ਉਹ ਕੰਮ नहीं करना। ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਵਿਸ਼ਾਲ ਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਪੂਰੇ ਘਰ, ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਾਲ ਦੇ ਘਰ। हाँ जी ਚੱਕੋ ਪਰੌਂਠਾ। इधर जान दे, इधरों जान दे, डंडमा जाना। ये भरा जैसे आप बोलो भाई, भाई जैसे आप बोलो। गाइस तो हम आ गए हैं विशाल के घर पर, इसको छोड़ेंगे और जाएंगे अपने घर पर। चलो ठीक है भरा, मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके हाय तो बोल दे हो ना, बाय तो बोल दे गाइस को। ठीक है बाय। तो गाइस हम चलते हैं अपने घर पर, इसको तो छोड़ दिया, चलते हैं घर पर। तो गाइस कैसे आप लोग, मैं आ गया हूँ घर पर। तो आज का ब्लॉग हम यहीं ख़त्म करते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा तो ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और थोड़ी सी सपोर्ट करते ना। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में।